Yes, a very good morning to all of you. So, let us start. I think 12th question we were doing, na? Start karne lage. Abhi to maine figure explain karne lagi thi. I was just explaining the figure of question number. Question number 12 we were doing. Chaliye. Let us continue. Two worn ships underwater ropes, a lighthouse spread a red colored light over a sector of angle 80 degree to a distance of 16.5 kilometers. Here is a lighthouse. These are the underwater ropes. Lighthouse is spreading the light towards these ropes to just know the position of the rope under the water. And with the length at the distance of 16.5 kilometers, that means the rays which are going towards these underwater ropes, their length is 16.5 kilometers. That means they are at the distance of 16.5 kilometers, they are running. And spreads a red color over a sector of angle 80 degree. And these rays, aapko pata hai, jaise aap koi bhi lights ka jab spread karte ho, to aapne DJ wale light dekhi hogi, aise aise move karti hai na, waise ye move kar rahi hai. It is moving at an angle of 80 degree. इतने एरिया को ही कवर करेगी, ठीक है? 80 डिग्री एंगल तक ही दिस विल कवर द एरिया. उसके आगे ये लाइट स्प्रेड नहीं करेगी. लाइट का जो थ्रो है दैट इज जस्ट एट विद एन एंगल ऑफ 80 डिग्री लाइट का थ्रो, ठीक है? तो ये अभी हमें पता ही नहीं है कि नीचे लाइट कैसे कट कर रही है या क्या कर रही है. ये जो है दिस विल फॉर्म अ सेक्टर ऑफ अ सर्कल विद रेडियस 16.5, क्योंकि लेंथ ऑफ द लाइट वेव विल रिमेन द सेम, सो रेडियस इज इक्वल टू 16.5 एंड थीटा इज इक्वल टू 80 डिग्री, राइट? सो व्हाट वी वांट टू फाइंड द एरिया ओवर विच द शिप्स आर बॉर्न. राइट डाउन एरिया दैट कैन बी बॉर्न इज इक्वल टू area of sector with r is equal to 16.5 and theta is equal to 80 degree. R is equal to 16.5 and theta is equal to 80 degree. I will leave the calculations for you. Aap aage formula lagaiye minor sector ke area ka. This is theta by 360 into pi r square. Theta is with you, radius with you. You can fill the values and you can get the answer. Right? Let us start with the next question. Question number 13. C13 question. A round table cover has six equal designs as shown in the figure. There is a table cover made up of six equal designs like this. Naturally, if the table cover is designed, it will be symmetrical. Symmetrical in the sense, these all designs, they are of equal length and equal shading. He says, if the radius of the cover is 28 centimeters, suppose I'm taking this to be the center, then radius of the cover is given to be 28 centimeters. Find the cost of making the designs at the rate of 0.35 per centimeter square and root 3 is equal to 1.7. ये हमारे पास डाटा जो है वो अवेलेबल है. Now see, first of all, whatever designs are given to you, you just have to imagine, you just have to see whether these designs they are making sector, segment, minor, major, what, right? So if I am talking about this much area, and what is this? ये line क्या है?
This is the chord of the circle, because line joining any two points on the boundary is called the chord. And this is arc, and region between chord and arc is segment. So this is given to be minor segment of the circle, right? One segment, two, three, four, five, six, all are identical. That means if you are finding the area of even a single segment and multiply it by six, you will get the area of the design, right? So our target is to find the area of this minor segment of the circle. For that, we need two things. One is the radius, another is theta. Radius is same, 28. Radius ke baare mein hume 28 pata hai. Now, what angle this segment is describing at the center, that is our need. You know, these are six segments, and center angle is total is 360 degree. It will be divided into how many equal parts? Six equal parts. Write down here. Angle subtended by each segment at center 360 over 6, that is 60 degree. So angle is 60 degree, and radius r of the segment, this is equal to 28 centimeter. So area of the design this is equal to 6 into area of each minor segment. 6 into area of each minor segment. As there are 6 identical minor segments, so we have to multiply it by 6. So this is equal to 6. Area of minor segment r square pi theta over 360 minus sine theta by 2 into cos theta by 2. Replacing the value, 6 r square means 28 square, 28 2 times, pi 22 by 7, theta is 60 over 360, sine 60 over 2, I will write it directly, sine 30, cos 30. Pura solve kiya kisi ne? Karo saath saath. This is 6 into 28 into 28, 6, 11 by 21, sine 30, 1 by 2, cos 30, root 3 by 2. This becomes root 3 by 4. Root 3 is given to be 1.7. 6 into 28 into 28, 84 will be the LCM. This is 44 minus 21 into root 3. This is 6 into 28 into 28. 44 minus 21 root 3 is 1.7 given. This is 6 into 28 into 28. 44 minus 35.7. 6 into 28 into 28 into 8.3 over 84. कटिंग करो अब हाँ हेप्टागन का एरिया फाइंड कर हर किसी को याद नहीं होता ये इसलिए इसको हम ऐसे मत ही करें सब कुछ हो जाना है आप ठीक बोल रहे हो बट इट इज नॉट Everyone's cup of tea ki remember heptagon's area. Wo to sab kuch jayega. This is 56 into 8.3. Multiply karo. You will get the answer for area of the design.
मैंने कोस्ट नहीं पूछा, मैंने पहले एरिया पूछा है. मल्टीप्लाई 56 बाय 8.3, आई कट इट एट द टेबल ऑफ 6, देन 14 टू जा 18 टू जा 50, 28 टू जा 56 इनटू 8.3. हाँ चलो एनी हाउ, तब भी तो वही रहना है. डू द मल्टीप्लीकेशन, यू विल गेट द एरिया. 33 सक्षम सिटिंग एट होम गिविंग द थम्स रिएक्शन ओवर द कैलकुलेशन, नॉट कमिंग टू स्कूल टूडे. चलिए सो ये आएगा आपका डिजाइन का एरिया. अब आपने कोस्ट निकालना है. कोस्ट इज एट द रेट ऑफ 0.35 पर सेंटीमीटर स्क्वायर. सो टू फाइंड द कोस्ट, वट एवर आंसर यू आर गेटिंग यू विल मल्टीप्लाई इट बाय 0.35. इससे आगे कैलकुलेशंस अपने आप करना. इसको मल्टीप्लाई करोगे और कॉस्ट निकालने के लिए इट विल बी मल्टीप्लाइड बाय व्हाट, बोलो, 0.35 सेंटीमीटर स्क्वायर. क्वेश्चन नंबर 14, इधर से कर दूं अब, इधर वाला भी नहीं. क्वेश्चन नंबर 14, लुक एट योर बुक्स. टिक द करेक्ट ऑप्शन फॉर द फॉलोइंग. एरिया ऑफ द सेक्टर ऑफ एंगल पी ऑफ ए सर्कल विद रेडियस आर. एरिया ऑफ द सेक्टर ऑफ एंगल पी, थीटा इज गिवन टू बी पी एंड रेडियस इज गिवन टू बी कैपिटल आर. थीटा इज गिवन टू बी स्मॉल पी and radius is given to be capital R. So area of sector, sector means minor sector. Area of sector is equal to theta by 360 into pi R square. This is the formula for the area of the sector. Put karo value. Theta kitna aya? P. देखो जरा कौन सा ऑप्शन इसके साथ मैच कर रहा है. एक्चुअली नो ऑप्शन इज मैचिंग. इस तरह से करने पे हम देख रहे हैं कि हमारा जो लास्ट ऑप्शन है वो मैच हो सकता है अगर हम 2 से मल्टीप्लाई कर दें, है ना. मल्टीप्लाई कर दो 2 के साथ. सो डी ऑप्शन इज द करेक्ट वन. चलो सो दिस इज ऑल अबाउट विद द एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट, मेजर सेगमेंट, सेक्टर एंड मेजर सेक्टर, राइट. नाउ 12.3 वी आर गोइंग टू स्टार्ट, इन विच वी विल अप्लाई द डिफरेंट फॉर्मुलाज. एरिया ऑफ रेक्टेंगल, एरिया ऑफ ट्राइंगल, एरिया ऑफ यू कैन से स्क्वेयर, एरिया ऑफ सर्कल. एवरी फॉर्मुला यू शुड नो टू स्टार्ट विद एक्सरसाइज 12.3, because 12.3 is the exercise which will tell us how to find the area when the combination of figures is there. That means in one figure, square mein aapko circles dikh rahe honge, triangle mein circle, theek hai, circle mein triangle, like this. So this is going to be combination of solids, how to find the area. Let us start with exercise 12.3, which will tell us how to find the area when there are two or more than two plane figures are connected in a single figure. So exercise 12.3, question number first I'm going to start with. Find the area of the shaded region. We are given a circle. This is the center and line passing through the center is diameter, we all know. So diameter of the circle is given to us. And this is a side line. This is R. This is PQ. And this area is to be find out. ये हमें find करना है. और dimension किस किस की दी हुई है? We are given PQ is equal to 24. PR is equal to, here PR is joined. ये भी shaded actually. PR is equal to, this is also shaded, the little area. PR is equal to 7 centimeters.
This information is given to us with the help of which we have to find the area of the shaded portion. Now you see that you can see the combination of the plane figure. There is a circle and in the circle you can see there is a triangle. Circle ke andar hamare paas kya hai? Triangle hai. Right? Anji? Kya hai? Haan? कैसी अलग बनी है? लेट मी सी. ओ कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता. अभी मैं बता देती हूँ कि क्या जो आपकी फिगर है सेम इसी में होगी, वही होगी. देखो ध्यान से, जब हमारे पास कोई लाइन सर्कल के सेंटर में से पास कर रही है, दैट मींस दैट इज द डायमीटर ऑफ द सर्कल. एग्री? तो इसका मतलब क्यू आर एज इट पासिंग थ्रू द सेंटर इट विल डील एज डायमीटर ऑफ द सर्कल. तो अगर डायमीटर की बात करें, इतना सर्कल मैं रब कर देती हूँ, व्हाट दिस सर्कल, दिस माय सर्कल विल बी रिकॉर्डेड एज सेमी सर्कल. ये सेमी सर्कल हुआ. अब इस सेमी सर्कल में जो शेडेड एरिया है, अगर मैं सेमी सर्कल के एरिया में से इस ट्राइंगल, जिसको कि मैंने वन बोला, इफ आई सब्ट्रैक्ट द एरिया ऑफ दिस ट्राइंगल फ्रॉम द सेमी सर्कल आई विल रीच टू द एरिया ऑफ द शेडेड पोर्शन. ठीक है? दैट मीन्स नहीं, ये शेडेड है, दिस इज शेडेड. सेमी सर्कल में से जब ये निकलेगा शेडेड बच जाएगा. लिसन, सो इट मींस वन वी नीड एरिया ऑफ दिस सेमी सर्कल, अनदर वी नीड एरिया ऑफ द ट्राइंगल, ट्राइंगल. एंड व्हेन वी विल सबट्रैक्ट फ्रॉम द सेमी सर्कल द ट्राइंगल्स एरिया, वी विल गेट द एरिया ऑफ द शेडेड पोर्शन. फर्स्ट ऑफ ऑल आपने एक चीज का ध्यान रखना है कि जो जिस शेडेड पोर्शन तक पहुंचने के लिए आपके पास कितनी फिगर्स का एरिया आपको निकालना पड़ेगा, टू का. तो आई विल डिवाइड इनटू टू पार्ट. फर्स्ट इज ट्राइंगल पी आर क्यू, अनदर इज सेमी सर्कल. इन दोनों के एरियाज के साथ हम डील करेंगे. अब देखो ये ट्राइंगल पी आर क्यू, अगर तो ये राइट एंगल ट्राइंगल है, फिर तो हाफ इंटू बेस इंटू हाइट जो है वो हमारा चल जाएगा. ठीक है? नाउ द थिंग इज हमें ये नहीं पता कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है कि नहीं, जो बाकी की बुक्स हैं कहीं में 90 डिग्री शो हो रहा है. बट इफ आई टेक दिस टू बी 90, डू यू एग्री विद मी? अगर मैं इसको 90 ले लूं, क्या, क्यों? एंगल इन द सेमी सर्कल इज ऑलवेज 90 डिग्री. तो ये हुआ आपका 90 डिग्री. तो इस ट्रायंगल का ये बना बेस पी आर और पी क्यू क्या बनी? हाइट. सो अगर हमारे पास बेस एंड हाइट आ जाए, वी कैन फाइंड द एरिया ऑफ द ट्रायंगल बाय यूजिंग हाफ बेस इनटू हाइट. तो आपके पास पी आर कितना है? 7. बट यू डोंट हैव पी क्यू. आपके पास पी क्यू नहीं है, आपके पास क्या है? सॉरी, पी क्यू गिवन है. ओके, हाँ पी क्यू है 24. तो यानी कि ट्राइंगल के एरिया के लिए दोनों चीजें अवेलेबल है. सो लेट अस फाइंड एरिया ऑफ ट्राइंगल. राइट डाउन A1 लिख दो इसको, एरिया ऑफ ट्राइंगल दिस इज इक्वल टू हाफ इंटू बेस पी आर इंटू हाइट पी क्यू. हाफ इंटू 7 इंटू 24, सो यू आर गेटिंग इट टू बी 12 सेंटीमीटर स्क्वेयर. A1 दैट आई, सॉरी, 84 सेंटीमीटर, दिस इज 84 सेंटीमीटर स्क्वेयर. केशव रिकी, लड़ना नहीं बेटे, कैलकुलेशन सुननी है. ठीक है? 84 सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया हमारे पास एरिया ऑफ ट्रायंगल. आई रिगार्ड इट, आई डिनोट इट एज A1. नाउ आई वांट टू वर्क इन द सेमी सर्कल. व्हाट इज द एरिया ऑफ सेमी सर्कल? हाफ इंटू पाई आर स्क्वायर. दैट मींस वी नीड रेडियस. रेडियस हमारे पास नहीं है, बट ये क्या है? डायामीटर. अगर हमारे पास डायामीटर आ जाए, उसका हाफ करके रेडियस हो जाएगा. अब इस डायामीटर के लिए आई विल वॉक इन दिस ट्राइंगल. जहां जहां गुड़चीनी वहां वहां कीड़ियां, और जहां जहां 90 डिग्री वहां वहां पाइथागोरस थ्योरम. ठीक है? कृष्णा पता नहीं क्या बोल रही है. पाइथागोरस थ्योरम. तो पाइथागोरस थ्योरम के लिए आपके पास पी आर 7 है, ये 24 है. आर क्यू कैसे निकालोगे? पाइथागोरस थ्योरम यूज करके. लेट अस फाइंड. सो इन ट्राइंगल आर पी क्यू हाइपोटेन्यूज स्क्वायर, बच्चे क्वाइट, प्लस पी क्यू स्क्वायर. आप इसको सॉल्व करोगे, मैं सीधा लिख रही हूँ, आपके पास आर क्यू की वैल्यू 25 आ जाएगी.
576 + 49. हाँ तो फिर स्क्वायर रूट निकालोगे 25 हो जाएगा, आर क्यू विल बी 25, ठीक है। आपके पास डायामीटर आ गया, दैट मीन्स डायामीटर इज इक्वल टू 25, देयरफॉर रेडियस इज इक्वल टू 25/2. डायामीटर इज 25, रेडियस इज 25/2. ठीक है, आई एम वर्किंग विथ फॉर द एरिया ऑफ द सेमी सर्कल. नाउ ए टू, राइट डाउन ए टू, एरिया ऑफ सेमी सर्कल, दिस इज इक्वल टू 1/2 × π r² विच इज इक्वल टू 1/2 × 22/7, 25/2, 25/2. This is the area of semicircle. So this will be 11/7, 625/4. No cutting is possible. 6875/cm². This A2 comes out to be the area of the semicircle. आंसर बता रही है कि एरिया का, इसका एरिया बता रही है, पूरा आंसर बता रही है इसी का, सेमी सर्कल वाले का. ठीक है, क्लियर है यहां तक? वी नीड टू एरियाज, वी हैव फाइंड इट आउट. चलिए फिगर दोबारा बनाते हैं. दिस वाज आवर टारगेट, राइट डाउन. देयरफॉर एरिया ऑफ द शेडेड पोर्शन, देयरफॉर एरिया ऑफ द शेडेड पोर्शन This is equal to सेमी सर्कल का एरिया किससे डिनोट किया हमने? नाम क्या रखा था सेमी सर्कल के एरिया का? बोलो, ए टू माइनस ट्राइंगल का एरिया ए वन. ए टू माइनस ए वन, दैट मीन्स एरिया ऑफ सेमी सर्कल माइनस एरिया ऑफ ट्राइंगल. प्लीज कैलकुलेशन साथ साथ चेक करते जाओ. दैट मीन्स 6875/28 - 84. Solve it. Get the answer. 4, 5. Mixed fraction में बता रहे हो आप? 4, 5, 2, 3/28. Mixed fraction you are telling. 4, 5. This will be answer. बस आपने ये देखना है कि आपके एरिया तक पहुंचने के लिए आपको कौन कौन से एरिया चाहिए. पहले उनको फाइंड करो, फिर देखो कि उनको ऐड करके आंसर आएगा या सब्ट्रैक्ट करके. एज इट विल बी गाइडेड बाय द फिगर ओनली. फिगर इज गाइडिंग अस दैट आउट ऑफ सेमी सर्कल द ट्रायंगल इज टू बी सब्ट्रैक्टेड. दैट्स व्हाई आई एम अप्लाइंग ए टू माइनस ए वन. क्वेश्चन नंबर सेकेंड, चलिए लेट अस डू सेकेंड क्वेश्चन. Find the area of the shaded region if radii of two concentric circles with center O given to be 7 and 14 and AOC 40. देखो ध्यान से क्या कह रहा है. There are two concentric circles. Concentric circles are those circles having the same center, जिनका center same होता है. हाँ जी. चलो सेकेंड क्वेश्चन देखो. सो एरिया ऑफ द शेडेड रीजन इज, शेडेड रीजन इज फॉर्म लाइक दिस. दिस इज ए ओ सी, दिस इज बी ओ डी एंड दिस इज द शेडेड रीजन एंड दिस थीटा इज गिवन टू बी 40 degrees. नाउ सी, if we are talking about the shaded region, there are two circles. The radius of the smaller circle is given to be 7 and the radius of the bigger circle is given to be 14, right? अगर मैं आपके सामने ये वाले एरिया की बात करूं और बीच वाला सर्कल आप भूल जाओ कि बीच वाला सर्कल भी है, तो आप बताओ मुझे AOC बड़े सर्कल का क्या बन रहा है? माइनर क्या? सेक्टर, माइनर सेक्टर. ठीक है,
अब पहले आपने इस माइनर सेक्टर का एरिया फाइंड कर लिया, अब मुझे बताओ कि ये जो बी ओ डी है ये छोटे सर्कल का क्या बन रहा है? माइनर सेक्टर. दैट मीन्स व्हेन यू विल सब्ट्रैक्ट फ्रॉम द बिगर माइनर सेक्टर एरिया एंड लोअर माइनर सेक्टर एरिया, स्मॉलर माइनर सेक्टर एरिया, यू विल गेट द एरिया ऑफ द शेडेड पोर्शन. दैट मीन्स टू थिंग्स आर नीडेड, एरिया ऑफ सेक्टर ए ओ सी एंड देन एरिया ऑफ सेक्टर बी ओ डी. चलो राइट डाउन. ए वन एरिया ऑफ सेक्टर ए ओ सी, साथ ही लिख दो इसकी रेडियस कितनी है विद आर. ए ओ सी बड़ा सेक्टर है और बड़े सर्कल की रेडियस 14. थीटा सेंटर का एंगल कितना है? 40 डिग्री. एरिया ऑफ सेक्टर ए ओ सी विद रेडियस 14 एंड थीटा 40 डिग्री. चलिए सो अभी ना इसको ऐसे ही रहने दो, ऐसे ही रहने दो, बट पुट करना क्योंकि बाद में कॉमन वगैरह निकल के कैलकुलेशंस इजी हो जाती है. ठीक है, राइट डाउन. ए टू एरिया ऑफ सेक्टर बीओडी, छोटे वाला सेक्टर, रेडियस कैपिटल आर ले लो स्मॉल 7, थीटा विल रिमेन द सेम. दोनों की डायमेंशंस आपने लिख ली एरिया के साथ. सो एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन, बेटे की पॉइंट, एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन दिस इज इक्वल टू ए वन माइनस ए टू. एग्री? बड़ा एरिया माइनस छोटा एरिया. ए वन इज अ सेक्टर विद रेडियस आर थीटा 40 डिग्री, तो दैट मीन्स थीटा बाय 360 इंटू पाई स्मॉल आर स्क्वायर. एब्रीवेशन यूज करनी वही जो हमने ली है, थीटा बाय 360, थीटा वही है, पाई कैपिटल आर स्क्वायर. इसलिए मैंने ऐसा किया ताकि कुछ कॉमन वगैरह निकले, कैलकुलेशंस इजी हो जाए. थीटा की वैल्यू पुट कर दो, थीटा इज आइडेंटिकल फॉर द बोथ 40 बाय 360. पाई पुट मत करना अगर, अब पाई स्मॉल आर इज 14 स्क्वायर एंड कैपिटल आर इज 7 स्क्वायर. अब टेक द कॉमन वट एवर यू कैन टेक फ्रॉम द टू टर्म्स, ये दोनों चीजें कॉमन आएगी. 40 अपॉन 360 इंटू पाई कॉमन, इन साइड 14 स्क्वायर माइनस 7 स्क्वायर, दिस बिकम्स 9, 1 बाय 9 रिप्लेस पाई बाय 22 बाय 7. 14 का स्क्वायर 196 एंड 49. So, further you will be having 22 over 63. This will be 147. And see, ये 7 के टेबल पे कट हो रहा है. और आगे भी 3. 154 over 3. सेंटीमीटर स्क्वायर, 154 अपॉन 3 सेंटीमीटर स्क्वायर. अलग अलग एरियाज मत निकाला करो एंड इसी में पुट किया करो ताकि कॉमन लेके कैलकुलेशन इजी हो जाए. वैसे डिफाइन कर दो इनको ताकि आपको रेडियस थीटा एवरीथिंग क्लियर हो जाए कि ए वन में कौन सा रेडियस लेना है और कौन सा थीटा लेना है. Question number third. Look at question number third. Find the area of the shaded region of the figure 12.21 if ABCD is given to be a square. ABCD given to be a square of side 14 centimeters. 14 centimeter is a side, each side equal we know. And there are two semicircles. One is APD. Another is BPC. Here is point P. And the shaded portion is this. This is the shaded portion. Sure. Let us continue. देखो ध्यान से,
अगर मुझे इस शेडेड पोर्शन पे पहुंचना है तो मैं अगर पूरे स्क्वायर में से ये दो यानी कि फर्स्ट एंड सेकंड सेमी सर्कल को माइनस कर दूं, आई विल रीच एट द शेडेड पोर्शन, राइट? सो एरिया ऑफ द शेडेड पोर्शन इज इक्वल टू एरिया ऑफ द स्क्वायर माइनस एरिया ऑफ द टू सेमी सर्कल्स. तो हम इनको डिनोट करते हैं, ए वन एरिया ऑफ स्क्वायर विद साइड 14 सेंटीमीटर, ए टू एरिया ऑफ सेमी सर्कल विद आर. अब देखो सेमी सर्कल का डायामीटर कितना है, 14. जो स्क्वायर की साइड है वो सेमी सर्कल का डायामीटर है, तो इसका रेडियस कितना आ गया, 7 सेंटीमीटर. ठीक है. एंड ए थ्री एरिया ऑफ सेमी सर्कल विद सेम आर्क कितना, 7 सेंटीमीटर. देखो ये सारी चीजें लिखनी मैटर ही नहीं करनी पेपर में. पेपर में एक बड़ा सारा क्वेश्चन होगा, उसके चार ऑप्शन होंगे जिसको टिक करना, राइट? So these areas we have defined. So you will write area of shaded region is equal to, this is square's area A1 minus दोनों का area add कर दो और इसमें से minus कर दो, A2 plus A3 square's area minus areas of the two semicircles. So this is equal to square's area is side square, that is 14 square minus ठीक है 14 square minus A1 semicircle का area half into pi r square circle का कर सकते हो सीधे. कॉमन क्या, ये पहले टू टाइम कर लो इसको, हाफ पाई आर स्क्वायर, हाफ पाई आर स्क्वायर, टू हाफ पाई आर स्क्वायर, वो सर्कल ही बन जाएगा, सेमी सर्कल ऐड कर दो. दिस इज 196 माइनस 2 टाइम्स 1/2 पाई आर स्क्वायर, दिस विल बी पाई आर स्क्वायर. पाई इज 22/7, आर स्क्वायर इज 7 × 7, 196 माइनस 154, 42 सेंटीमीटर स्क्वायर इज आंसर. मैं यहाँ पे टाइम बताने के लिए खड़ी हूँ. क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 4, फोर्थ क्वेश्चन देखो. फाइंड द एरिया ऑफ द शेडेड रीजन इन दिस फिगर. मैंने अब ना दोनों को क्लास से बाहर निकाल देना. सेंटर ओ, this is up to 6 centimeter, this is 12 centimeter. This shaded region's area is to be find out. Where OAB is given to be an equilateral triangle. OAB, this is given to be an equilateral triangle. Now nothing is to be subtracted because whole figure's area is to be find out. So these two shaded areas, they denote, one is area of equilateral triangle AOB with the side 12, and another is, what is this? Bilkul theek, this is the major sector. And you know, to find the area of the major sector, we need two things, theta and radius. What about theta? Ye wala theta, because it is an equilateral triangle. So write down A1, area of equilateral triangle AOB with the side 12 centimeter. A1, area of equilateral triangle AOB with the side
12 सेंटीमीटर ए टू एरिया ऑफ मेजर सेक्टर ऑफ रेडियस आर कितना है 6 सेंटीमीटर. अभी मैं थीटा नहीं लिखने लगी क्योंकि थीटा मैंने 360 माइनस थीटा यूज करना है, थीटा मैंने माइनर सेक्टर वाला यूज कर लेना. अगर यहाँ पे थीटा लिखोगे तो 360 में से माइनस करके लिखना पड़ेगा. दैट आई एम नॉट राइटिंग, वी विल कंप्लीट इट, डोंट क्लोज योर बुक्स. चलिए सो एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन दिस इज इक्वल टू ए वन प्लस ए टू. ए वन इज इक्विलेटरल ट्रायंगल, क्या होता है फॉर्मूला, रूट थ्री बाय फोर इंटू साइड स्क्वायर प्लस मेजर सेक्टर का एरिया 360 माइनस थीटा अपॉन 360 इंटू पाई आर स्क्वायर. थीटा की वैल्यू 60 पुट कर दो, साइड इज 12 स्क्वायर, 360 माइनस 60 ओवर 360 इंटू पाई 22 बाय 7 इंटू आर स्क्वायर, आर इज 6 स्क्वायर. डू द कैलकुलेशन, यू विल गेट द आंसर. So this is all about with today's lecture. We'll continue it tomorrow.